हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज हम बात करेंगे सब स्टेशन के अंदर जो केबलिंग होती है, उस केबलिंग के कनेक्शन किस तरह से होते हैं, उसकी ग्लैंड कैसे होती है। ग्लैंड हम इसलिए करते हैं, पैनल में जो अर्थिंग होती है हमारी, वो अर्थिंग उस केबल के थ्रू दूसरे फीडर में चली जाए, ताकि जो पैनल है, अगर केबल कहीं से शॉर्ट होती है या कुछ भी है, तो वो अर्थ की वजह से हमारा जो सेक्शन है वो ट्रिप कर जाए, ताकि हमारी केबल को ज़्यादा नुकसान ना हो। तो हम आज केबल डालेंगे, न्यू केबल जो हमारी पावर के लिए जानी है। आज हम उसी को आपको दिखाएंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूलना। सो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट में जो केबल के ऊपर जो ग्लैंड होती है, उसका जो मटेरियल है, इसमें हमें एक हेक्सा चाहिए, एक ब्लेड चाहिए और इसके ग्लैंड के अंदर एक रिंग होती है। सबसे पहले हम केबल की इंसुलेशन उतार के उसके जो आर्मंड निकलते हैं, यह आप देख सकते हैं आर्मंड, इसकी जो अंदर की गोल वाली एल्युमिनियम की पत्ती होती है, उसको आर्मंड के को उसके साइज के हिसाब से काट लेते हैं। और ये आप देख सकते हैं, ये ऊपर का बेस है और ये नीचे जो ये हमारी डबल कंप्रेसर की ग्लैंड है, ये हमने इसे डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से टाइट कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं, इसे हम खोल के डबल कंप्रेसर की, इसमें डबल चूड़ियाँ होती हैं, इसको हम केबल के अंदर डाल के, ये जो हमने पीछे से बेस उठाया था, इसको हम अच्छे से टाइट कर देंगे यहाँ पे। अगर ये फुल टाइट करने के लिए अगर ये कम रहता है तो ये नीचे एडजस्टेबल होता है। इसको हम अच्छे से टाइट कर देंगे, ताकि जो हमारे आर्मंड्स जो हमने इसमें लगाए हैं अर्थिंग के लिए, वो हमारे इसमें लूज ना रह जाए। अगर हमारे ये लूज रह जाता है तो जो अर्थिंग है वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करेगी। इसको टाइट करने के बाद हम जो आप पीछे पैनल्स देख रहे हैं, इस केबल को हम पैनल के अंदर डाल देंगे। इसके नीचे एक ग्लैंड प्लेट होती है, जिसमें कंपनी होल करके देती है, उसके लिए स्पेस देती है। ये आप देख सकते हैं, ये इस पैनल्स का फ्रंट पैनल है, जिसमें हम केबल को निकालेंगे। ये देखिए, हमने केबल को इसकी ग्लैंड प्लेट से निकाल लिया है। तो जो हमारी ग्लैंड जिस जगह पे लगी हुई है, वहां तक हम इस केबल को खींच लेंगे और
उसको अच्छे से सेट कर देंगे ताकि हमारे उस होल के अंदर वो ग्लैंड अच्छे से सेट हो जाए। सेट होने के बाद इसका एक रिंग होती है, वो रिंग इस चूड़ियों में डाल के उसको हम अच्छे से टाइट कर देंगे ताकि ये हमारी फिक्स हो जाए ग्लैंड प्लेट के ऊपर पैनल के अंदर। ये हमारी केबल जो केबल हमारी आई हुई है, ये हम पावर देने के लिए, जैसे किसी एरिया में कहीं केबल फॉल्ट हो जाती है, उसका जॉइंट वगैरह भी होता है, लेकिन ये हम न्यू कनेक्शन दे रहे हैं अलग से पावर देने के लिए, तो हम इसकी टर्मिनेशन कर रहे हैं। ये आप देख सकते हैं, ये अलग अलग केबल की अलग अलग साइज के थिम्बल्स होते हैं। इन थिम्बल्स को हम केबल पर लगा देंगे ताकि कभी भी अगर खोले या उसे दोबारा से बंद करे तो हमारी जो केबल है उसको बार बार इंसुलेशन उतारने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये हम आपको दिखाते हैं कि भाई इस पे हम कैसे लग करते हैं, यानी थिम्बल्स लगाते हैं, और इसकी कटिंग वगैरह कैसे होती है। सो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं कि हमारे जो थिम्बल्स होते हैं वो सर्कुलर होते हैं, और जो केबल के कोर होते हैं वो ट्रायंगल शेप में होते हैं। तो इसे हम सर्कुलर करके इसको गोल कर लेंगे ताकि जो हमारे थिम्बल्स हैं वो इस केबल के अंदर आराम से फिट हो जाए। हमारे जो थीम है उन्हें मेज़र करके कि केबल के जो सिरे हैं वो कहाँ तक आएंगे थिम्बल्स के अंदर, हम वहाँ तक इसकी इंसुलेशन को कट कर लेंगे। इसके लिए हमें ब्लेड, तेज़दार कोई ब्लेड चाहिए, और आप देख सकते हैं कि ये किस तरीके से थिम्बल्स लगाएंगे।
ये आप देख सकते हैं इन पर 2 केबल्स इंस्टॉल किए हैं अलग अलग एरिया में पावर देने के लिए। ये आप देख सकते हैं थिम्बल्स पर कुछ इस प्रकार से होंगे हमारे केबल जब थिम्बल्स लग जाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये हमारा जो क्लम्पिंग टूल है इसके थ्रू हम इनको अच्छे से फिक्स कर देंगे ताकि ये इन केबल में से ना निकले। क्लम्पिंग टूल्स के अंदर जो ये गोटियां लगी हुई हैं ये भी अलग अलग साइज की केबल के हिसाब से आती हैं। जो हमारी 300 mm, 250 mm, 120 mm की जो बड़ी और मोटी केबल्स होती हैं उनको अलग करने के लिए। तो ये आप देख सकते हैं हमने इसकी जो गोटियां हैं हमने वो चेंज कर दिया है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इनको थिम्बल्स लगाने के बाद हम इस पे टेप कर देंगे ताकि ये आपस में शॉर्ट ना हो जाए। हमारे पास हीट श्रिंक जो केबल की टर्मिनल्स पे लगा होते हैं इंसुलेशन होती है वो हमारे पास अवेलेबल नहीं थी, इसलिए हम पीवीसी टेप जो वायर्स पे यूज़ होती है लगाने के लिए हम उसका यूज़ कर रहे हैं। इसको अच्छे से टाइट करके हम इनके ऊपर लगा देंगे ताकि इनमें पावर देने के बाद इनमें आपस में शॉर्ट ना हो जाए। ये हमने कलर वाइज जैसे रेड, येलो और ब्लू अलग अलग टेप आती हैं अलग अलग कलर्स की। हम जो कोर जिस कलर की है उस कलर की हम इस पे टेप लगा देंगे, पीवीसी टेप।
उसके बाद फ्रेंड्स हम बस बार जो पैनल के अंदर जो बस बार हो गया है, हम उसमें इन केबल को सेट कर देंगे आगे पावर देने के लिए। ये आप देख सकते हैं कि हम इन्हें अच्छे से टाइट कर देंगे बस बार के ऊपर, ताकि जब हमारी पावर आए तो लूज कनेक्शन की वजह से ये स्पार्किंग ना करे। स्पार्क करने से क्या होता है, इससे हमारे जो पैनल होते हैं उसका भी नुकसान होता है। ये आप देख सकते हैं हमने इसे फिक्स कर दिया है केबल को अच्छे से। ये 3.5 इंटू 240 स्क्वायर mm की एक केबल है। ये आप देख सकते हैं। इस केबल को सेट करने के बाद हम पैनल में इसे एक जगह फिक्स कर देंगे ताकि ये हिले ना।